भाई आज देखा 52 किलोमीटर तो मैं झाड़ू का 9 भी आ रहा भाई। चल भाई ये दोनों पहिए ऊपर कर दिए भाई। और ये कितने आरपीएम हो गए? कितने आरपीएम ड्रॉप कर रहा? आरपीएम 2 आरपीएम ड्रॉप हो भाई बिल्कुल। आरपीएम चेक करवाओगे भाई। कितना ही आगे ड्रॉप पड़ी है। भाई कोई आरपीएम ड्रॉप नहीं है, तो आरपीएम ड्रॉप मुश्किल से उसको बांध कितना खतरनाक हो रहा है। दोनों टायर हवा में भाई चेक करो। लगा भाई रुक गया ट्रैक्टर। कितने ड्रॉप कर रहा है।